ये होते हैं अपने कैंपर वैन के मजे। कहीं पर भी अपनी गाड़ी रोको, अपना सेटअप तैयार करो और यहाँ पर खाना बनाना स्टार्ट कर दो। अभी दिन कुछ मिनट्स के अंदर सिटी बोल जाएगी जैसे आप देख रहे हो। फिर मस्त आराम से बैठकर यहाँ पर खाना खाएंगे। नो बाहर का खाना, नो बाहर का स्टे, कैंपर वैन और कैंपर वैन का किचन। आप यहाँ देखिए पूरा पीछे तक बेड सेटअप कर लिया है। स्लीपिंग बैग से रात को अगर ठंड लगेगी तो स्लीपिंग बैग यूज कर लेंगे, कंबल भी है, ब्लैंकेट भी है। तो दोस्तों हो गई सोने की तैयारी, सारा सामान कर दिया है पैक। ये हम घुस गए हमारे स्लीपिंग बैग के अंदर। शुभ रात्रि।